आज हम आ चुके हैं लखनऊ रेलवे स्टेशन और इसी स्टेशन पर आज हम रुकने वाले हैं और देखने वाले हैं जो स्टेशन पर रूम बने होते हैं वो कैसे हैं। तो हमने स्टेशन पर पहले से ही रूम्स बुक कर रखे थे, तो फिर हम सीधा जाकर चेक इन करते हैं। तो ये है वो रूम्स, चलते हैं अंदर। तो ये मैं हूँ और ये बेड है और ये छोटा सा रूम है, ज्यादा बड़ा नहीं है। और पीछे एक लाइट लगी है और शीशा लगा है और एक बोर्ड लगा है चार्जिंग के लिए। देख लो रूम का पूरा व्यू कैसा है। आसपास की दीवारें लकड़ी की बनी हुई हैं और आसपास जाली भी लगी है और ऊपर लगा है एक पंखा और इसमें एसी भी लगी होती है। ये सारे एसी रूम्स हैं। कौन कौन इन रूम्स में रुका है कमेंट करके जरूर बताना। और ये है यहाँ की बाथरूम टॉयलेट जो बिल्कुल भी गंदी नहीं है, बिल्कुल साफ है।